राम ने सुनिया सब मचाम भी कह तेरे भाई का तो लाडे सुन काम भी कह स्कूलों में तो आजकल आवे से शिकायत वाला कापियां के ऊपर मेरा मैंने सुनिया सब ज्यादा के मचाम भी कह तेरे भाई का तो लाडे सुन काम भी कह स्कूलों में तो आजकल आवे से शिकायत वाला कापियां के ऊपर मेरा नाम लिखा है रसैनी रे अमित तू कन्नी काट ले रसैनी रे अमित तू कन्नी काट ले।